अब अगला क्या है, फिजिकल नेचर ऑफ मैटर्स की बात करते हैं। फिजिकल नेचर कहने का तात्पर्य क्या हुआ, फिजिकल नेचर ऑफ मैटर, कि मैटर जो है वो किस तरह से बना हुआ है, जो भी मैटर है उसमें कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या क्या हो सकते हैं, किस चीज से बनी है। तो बोल देंगे कि 5 तत्वों से मिलकर के बना हुआ है, लेकिन ये कैसे होते हैं, क्या दिखता है मुझे कि ये सब चीजें ये या छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। इसका साइज क्या होगा, जो भी मैटर्स के पार्टिकल्स का साइज क्या होगा, वो सारा चीज हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं क्या है कि फिजिकल नेचर ऑफ नेचर ऑफ, ठीक है, नेचर ऑफ मैटर, फिजिकल नेचर ऑफ मैटर की बात करते हैं। फिजिकल नेचर की मैटर ऑफ की बात करते हैं बच्चे, तो इसका मतलब क्या हो, पहला जो है बात करते हैं तो जितने भी मैटर्स बने हुए हैं उसका सबसे छोटा इकाई, सबसे छोटा से छोटा इकाई जो होता है उसको बोला गया है पार्टिकल्स। तो ये क्या है, ये मेड अप ऑफ पार्टिकल्स, टीनी पार्टिकल्स बोलिए, कैसा पार्टिकल्स, टीनी पार्टिकल, बहुत सूक्ष्म टीनी पार्टिकल से मिलकर के बना हुआ।